एक घायल शेर जंगल में भटक रहा था। शेर की नजर बूढ़ी गाय पे पड़ी। जैसे ही शेर गाय की ओर बढ़ा, गाय घबरा के भाग खड़ी हुई। शेर जोर से चिल्लाकर बोला, अम्मा घबराओ मत, मैं घायल हूँ, मेरी मदद करो। गाय रुकी और बोली, मैंने अगर तुम्हारी मदद की तो तुम मुझे खा जाओगे। भरोसा दिलाने के बाद गाय ने शेर का इलाज कर दिया। कुछ ही दिनों में शेर ठीक हो गया। इसी तरह कई साल बीत गए। गाय अब चलने फिरने में असहाय हो गई। हाल ये हुआ, गाय के खाने पीने के लाले हो गए। एक शेर अनेकों जंगल से घूमकर अपने जंगल वापस आया। इधर लाचार गाय पे एक दानव की नजर पड़ गई। दानव गाय को मारने ही वाला था कि शेर यहाँ आ गया। शेर को समझते देर न लगी। इस दानव की मनसा क्या है? शेर अनानम फानन में दानव पे टूटा। अंत में शेर के हाथों दानव मारा गया और शेर बूढ़ी गाय का सहारा बन गया।